आज के वीडियो में मैं एक बहुत ही पावरफुल और नेचुरल हर्बल टी बनाने वाली हूँ जो कोल्ड, कफ, थ्रोट और इम्यूनिटी के लिए एकदम इफ़ेक्टिव है। यह एक हर्बल टी है। इसमें हम यूज करेंगे तुलसी के पत्ते, अदरक, लौंग, काली मिर्च और इलायची। तुलसी में एंटीबैक्टीरियल, एंटीवायरल और एंटी फंगल प्रॉपर्टीज होते हैं। तो चलिए हर्बल टी बनाना शुरू करते हैं। टी बनाने के लिए यहाँ मैंने 1 इंच अदरक का टुकड़ा, 4 से 5 हरी इलायची, 8 से 10 लौंग और 8 से 10 काली मिर्च, 1 मुट्ठी तुलसी के पत्ते लिए हैं। यहाँ हम फ्रेश तुलसी का यूज करेंगे। तुलसी के पत्ते को हमने अच्छे से धो के लिया है। अब हम यहाँ सारे मसालों को अच्छे से कूट लेंगे। लौंग में पावरफुल एंटीसेप्टिक और पेन रिलीफिंग प्रॉपर्टीज होते हैं। लौंग बॉडी को वार्मथ प्रोवाइड करता है जो कि विंटर्स में या वायरल इन्फेक्शन के टाइम बहुत हेल्पफुल होता है। मसालों को यहाँ हमने अच्छे से क्रश कर लिया है। अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। काली मिर्च कॉन्जेशन दूर करता है, इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग बनाता है और कफ को डिसॉल्व करता है। अब एक सॉस पैन में 1 कप पानी डालेंगे। पानी आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम यहाँ सारी इंग्रेडिएंट्स तुलसी, अदरक, लौंग, काली मिर्च और इलायची सब कुछ इसमें डाल देंगे। गैस ऑन करके इसे मीडियम फ्लेम पे 8 से 10 मिनट तक उबालेंगे। जब तक ये उबल रहा है आप महसूस करेंगे कि किचन में एक नेचुरल एरोमा फैल गया है। इस हर्बल टी में हमने यहाँ इलायची का भी यूज किया है। इलायची हमारे डाइजेशन के लिए बहुत ही अच्छा होता है। ये थ्रोट को काम करता है, सांस लेने में आसानी देता है और हर्बल टी को एक एरोमेटिक टच देता है। अगर आपको नाक बंद या चेस्ट में हैवीनेस महसूस हो रही हो तो ये टी आपके लिए मिरेकल है। चाय यहाँ बन गई है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ करके इसे स्ट्रेन कर लेंगे। आप अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग इस चाय में शहद और नींबू का रस भी मिला सकते हैं। हर्बल टी इम्यूनिटी बूस्टिंग और कोल्ड फाइटिंग है। बिल्कुल नेचुरल और घर की चीज़ों से यह बनाई गई है। अगर आपको फ्रीक्वेंट सोर थ्रोट, सर्दी या लो इम्यूनिटी की प्रॉब्लम है तो आप ये हर्बल टी ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। अपने दोस्तों और परिवार के साथ शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय। थैंक्स फॉर वॉचिंग।